नहीं खुल रहा, नहीं लॉक होगा। दिखाओ, खोल को दिखाओ, बार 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 दबाओ। नहीं हो रहा, छोड़ो छोड़ो छोड़ो। अब एक काम करो, इसमें धुआं लगाओ और ये डिटेक्टर में दो। हेलो, इसका डिटेक्टर का कवर निकालो, पहले बुझा लियो, बुझा लियो, बुझा लियो, बुझा लियो। ये पेपर बुझाओ। हाँ, ज़्यादा नज़दीक न को जाओ, डिटेक्टर ख़राब होता है। पुराने ये अलार्म बजा और ये हमारा डोर ऑटोमेटिक खुल गया। ठीक है, चलो।